कहते हैं हर बाइक चलती है, पर निंजा एच तो उड़ती है। रात का सन्नाटा, सड़क सुनसान और तभी व्रुम, काली बिजली जैसी कवासकी निंजा H2 आती है। उसकी चमक जैसे आग की लपट, थ्रॉटल घूमा, हवा चीरती रफ्तार 100, 200, 300 किलोमीटर प्रति घंटा। हर गियर बदलते ही दिल की धड़कनें तेज, आंखों में सिर्फ एक मंजिल, स्पीड की हद पार करना। टर्बो इंजन गरजता है जैसे कोई जानवर आजाद हो गया हो। राइडर मुस्कुराता है, क्योंकि ये राइड नहीं, जुनून है। सड़क पीछे छूटती है और बस एक नाम गूंजता है, कावासाकी निंजा H2, रफ्तार का दूसरा नाम।